वेलकम टू न्यू वीडियो ऑफ एयरसॉफ्ट गन इंडिया। आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं रेमिंगटन 1911 RAC फुल मेटल टैक्टिकल एयर गन। ये ऐसे बॉक्स में आता है। आज इसकी हम अनबॉक्सिंग कह सकते हो या एक रिव्यू बनाने वाला हूं। इसका बॉक्स थोड़ा यूनिक है, बट आप सबको पता होना चाहिए ये कार्डबोर्ड बॉक्स में आता है, तो आप एक गन बॉक्स खरीद लीजिए। बॉक्स के ऊपर आप देख सकते हो 320 FPS लिखा हुआ है, 4.5 mm फुल वेट, रिकॉइल, ब्लो बैक, फिल स्ट्रिपेबल। पीछे जाके देखते हैं तो इसके ऊपर इस गन्स की सारी फोटोग्राफ्स बनी हुई हैं जो कि काफी कमाल की हैं। इट इज मेड इन ताइवान में बना हुआ है। फुल साइज हैंडगन है। लेंथ इसकी 8 इंच है, वाइड 1 इंच है, वेट इसकी 5.5 हाइट है। वेट इसकी 2 LBS है, मतलब अराउंड 1 किलो है, 1 किलो के आसपास। चलिए मैं आपको खोल के दिखाता हूँ। इट कम्स विद दिस। ये एक मैनुअल है, इसके अंदर स्टैंडर्ड इसके कैसे चलानी चाहिए, रूल्स रेगुलेशंस बताई गई हैं, कैसे आपको चलाना चाहिए, कैसे यूज करना चाहिए। तो जब भी आप ये गन लें इसको 3-4 बार पढ़ें। इसकी FPS 320 है, मजल एनर्जी 1.4 जाउल है, रेंज 300 यार्ड तक है। इतने दूर तक जा सकती है, इतनी जाती है नहीं। आप इसके अंदर रिकॉइल वगैरह सब कुछ देख सकते हो। उसके अंदर सेफ्टी बताया गया है, कैसे इसको इस्तेमाल करें, CO2 कैसे लोड करें। आगे की वीडियोस में हम इसकी फायरिंग टेस्ट आपको दिखाएंगे अगर हमारे पास ये गन बची रही स्टॉक में। तो लेट्स लुक एट द गन। OMG, कमाल की है गन। ये गन बहुत कमाल की है। इसकी खास बात सबसे पहले, दिस इज द सेफ्टी। ये सेफ, अगर हम उसको बैक करते हैं तो ये सेफ में चला जाएगा, क्योंकि खाली थी, लोड नहीं थी, तो ये लॉक नहीं होता है। ये सेफ्टी। दूसरा इसके अंदर सेफ्टी ये है, मतलब अगर ये खुला हुआ है, इफ आई फायर इट वोंट वर्क, यहां से प्रेस करना है, देन वी विल फायर इट। इसकी सेफ्टी बहुत तगड़ी है। डबल सेफ्टी मैकेनिज्म इसके अंदर होता है, इसको भी आप लॉक कर सकते हैं। एंड जो ग्रिपिंग, विदाउट ग्रिपिंग के ये चलेगी नहीं। तो ये 1911 की बहुत खास, कुछ लोग ऐसे फायर करते हैं, ऐसे काम नहीं करेगा। आपको इसको बिल्कुल सही तरीके से पकड़ना होगा, तभी ये फायर होता है, विच इज़ वेरी गुड। ये सिर्फ 1911 में ही मिलता है सेफ्टी। इसकी ग्रिप, इफ़ यू कैन सी इट ऑन द वीडियो, इसकी ग्रिप काफ़ी कमाल की है, बहुत प्यारी ग्रिपिंग। इसके ऊपर मार्किंग है 1911 की। इस साइड रेमिंगटन 1911 RAC की मार्किंग है, मेड इन ताइवान लिखा हुआ है, रेल है, वेरी नाइस। लेट्स मी शो यू द मैगजीन। ये इसकी मैगजीन है, यहाँ पे आप भी भरते हो। इसे आप फिल स्ट्रिप कर सकते हो, बट डोंट ओपन दिस गन, क्योंकि आप इसको दोबारा लगा नहीं पाओगे। वेरी नाइस गन, बहुत कूल है। हमारे पास लिमिटेड स्टॉक है इसका। आप इसे बाय करना चाहते हो, आप बाय कर सकते हो। स्क्रीन पे दिए हुए नंबर पे कॉन्टैक्ट करिए। हमारे पास क्रेडिट कार्ड और EMI के भी ऑप्शंस हैं। अगले वीडियोस में इसको मैं फायर करके दिखाने वाला हूं, इसे कैसे फायर करते हैं। चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। स्क्रीन पे दिए हुए नंबर पे हमसे बाय कर सकते हैं। और कोई इन्फॉर्मेशन चाहिए आपको, नीचे कमेंट करके बताइए। मैं आपसे मिलता हूं अगले वीडियो में। टिल देन गाइस, हैव फन।